फिल्म इंडस्ट्री से एक के बाद एक बुरी खबरें सामने आ रही हैं। पहले सतीश कौशिक गए, फिर कल प्रदीप सरकार और आज एक्ट्रेस नीलू कोहली के पति हरमिंदर का निधन हो गया। नीलू कोहली हाउसफुल 2, पटियाला हाउस और हिंदी मीडियम जैसी फिल्मों में काम कर चुकी हैं। टीवी एक्ट्रेस नीलू कोहली के पति हरमिंदर सिंह कोहली का स्वास्थ्य बिल्कुल ठीक था, लेकिन अचानक से वो दोपहर में गुरुद्वारे से जब वापस लौटे और बाथरूम में गिर गए। इस घटना के बाद उनकी जान चली गई। नीलू कोहली के दोस्त वंदना ने बताया कि हरमिंदर सिंह कोहली को डायबिटीज थी, लेकिन कुछ भी चोट नहीं लगी थी, वो बिल्कुल ठीक थे। ये सब अचानक हुआ। एक्ट्रेस के दोस्त ने खुलासा किया कि नीलू कोहली के पति हरमिंदर सिंह कोहली का अंतिम संस्कार रविवार को होगा, क्योंकि परिवार अपने बेटे के लौटने का इंतजार कर रहा है। वहीं आपको बता दें, घर पर मौजूद हेल्पर को जब घर में कहीं भी नहीं मिले तो उन्हें बेडरूम में देखा गया और बाथरूम में उन्हें बुरी हालत में देखा गया।